जैसे ही ये आदमी तरबूज को काटा है, फिर उसमें चमचा घुमाकर कुछ सामान मिला लेता है, फिर उसको फ्रीजर में रख देता है। उसके बाद ये आइसक्रीम बन जाती है। लेकिन इस आदमी को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, बिल्कुल आपकी तरह। तो यह भी एक नई मशीन मंगाता है और उसकी अच्छे से अनबॉक्सिंग करता है। फिर एक तरबूज को लाता है और उसको बीच से काट लेता है, फिर मशीन से जूस बना लेता है, फिर इसमें नींबू निचोड़ता है, उसके बाद इसमें शक्कर डालता है और सब घोलकर फ्रीजर में रख देता है। क्या ये आइसक्रीम बनेगी या नहीं, तो ये देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ पानी और दूसरी तरफ शराब, तो आप किसको पसंद करोगे? पानी को पसंद करने वाले। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में आई लव पानी जरूर लिखें। ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। लास्ट में इसकी तो बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बनी है।